यार मुझे स्ट्रीट फूड खाना इतना ज्यादा पसंद है, बट ऑनेस्टली इसका इफेक्ट ना डायरेक्ट मेरे हेयर पे दिखाई दे रहा था। ऑयल, स्वेट, डस्ट, स्कैल्प बिल्कुल इची और ग्रीसी हो गई थी और हेयर फॉल तो नेक्स्ट लेवल। आउटडोर शूट्स, पोल्यूशन, ऑयली फूड सब मिलके स्कैल्प को वीक बना देते हैं और रिजल्ट हेयर फॉल अल्ट्रा मैक्स। तब मैंने स्विच किया मामा अर्थ रोजमेरी रेंज पर। मैं हफ्ते में 2 बार पहले रोजमेरी हेयर ग्रोथ ऑयल से अच्छे से स्कैल्प पर मसाज करती हूँ ताकि ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव हो एंड हेयर ग्रोथ बूस्ट करे। देखो ये बेबी हेयर्स। एंड देन वॉश करती हूँ। नंबर 1 शैम्पू फॉर हेयर फॉल। इसमें रोजमेरी प्लस मेथी दाना है जो स्कैल्प को डीपली क्लीन करता है, शेडिंग एंड ब्रेकेज कंट्रोल करता है, reduces hair fall up to 96% and makes hair 3x stronger. इसके बाद लास्ट स्टेप कंडीशनर। Even after eating oily food, facing dust and pollution and this scorching heat, no more chip feeling, a healthy clean scalp. So if your lifestyle is like mine and is struggling with oil buildup in your scalp and hair fall, this is a must try. Try it and thank me later. Products are tagged below.